ये है हमारा एक्टिव पिक्सल W2 मॉडल 4G डुअल लेंस पीटी कैमरा, जिसमें एक फिक्स्ड लेंस और एक 360 डिग्री रोटेटिंग लेंस दिया गया है। इस कैमरा को आज इंस्टॉल किया गया है एक घर के कंस्ट्रक्शन साइट पर, ताकि हर एंगल से क्लियर व्यू मिल सके। बस एक 4G सिम लगाइए, पावर कनेक्ट कीजिए और कैमरा रेडी हो जाता है विद इन सेकेंड्स। देखिए इसका डुअल व्यू क्लैरिटी, एक फिक्स्ड और एक रोटेटिंग लेंस मिलकर कंप्लीट कवरेज देते हैं फुल HD क्वालिटी में। अगर आपको अपनी साइट, फार्म हाउस या घर के बाहर सेफ्टी चाहिए तो ये कैमरा परफेक्ट ऑप्शन है। बाय लिंक के लिए कमेंट करें। एक्टिव पिक्सल, सेफ्टी मेड इजियर।